मित्र संगम पत्रिका की ओर से होली के अवसर पर सरस और भव्य काव्य गोष्ठी का आयोजन 8 मार्च 2023 दोपहर 3 बजे से 5:30 बजे तक ओम मंदिर सभागार ढका गांव निकट चर्च मेन रोड GTB नगर दिल्ली 9। संयोजक ओम सप्रा महासचिव एवं हरभजन सिंह देओल संपादक। अध्यक्षता दिलदार देहलवी जी। सरस्वती वंदना रीता जयहिंद सांस्कृतिक सचिव। संयोजक नॉर्थ दिल्ली मित्र संगम काव्य मंच। शुभारंभ आमोद कुमार अध्यक्ष दिल्ली मित्र संगम काव्य मंच। आशीर्वाद प्रोफेसर कुलदीप सलील जी, सिमाब सुल्तानपुरी जी, डॉक्टर राणा गन्नौरी, ओम पहूजा, प्रधान ओम मंदिर। सानिध्य वसुधा कन्नुप्रिया, विशिष्ट अतिथि उर्वशी अग्रवाल, राजन मेहरा, कवि अशोक कश्यप, वरिष्ठ कवि JC बत्रा, विजय छाबड़ा, राष्ट्रीय अध्यक्ष अनिल आर्य जी, केंद्रीय आर्य युवक परिषद डॉक्टर अलका गोयल, विजय भाटिया काका, अमित गौरव, मुख्य अतिथि रविंद्रनाथ सिंह संस्थापक, ममता सिंह अध्यक्ष सोशल एंड मोटिवेशनल ट्रस्ट। गरिमामय उपस्थिति वरिष्ठ गायक श्री पंकज जेसवानी एवं अरुण स्वामी। सारस्वत अतिथि आचार्य चंद्रशेखर शास्त्री, बौद्धिक अध्यक्ष मित्र संगम पत्रिका। आमंत्रित कवि प्रतिभा सप्रा, संजय जैन, सरिता जैन, अंजू खरबंदा, प्रोफेसर अंजू अग्रवाल, सुनीता बुग्गा, हरमिंदर पाल, अर्चना दुआ गाबा, बबीता गर्ग किरण, भूपेंद्र सेठी तथा अन्य कविगण। और इसके हम लोग पे जो 4 दिन है वो फिक्स है। एक तो 26 जनवरी को हमारा कार्यक्रम हम लोग पे टैगोर स्कूल है वहाँ पे गीता कॉलोनी में, या वहाँ पे विश्व भारती योग संस्थान है वहाँ। और 15 अगस्त को हमारा लिटिल ग्रीन पब्लिक स्कूल है हडसन लाइन में, वहाँ होता है। और होली का हम लोग के पिछले 10-15 साल हो गए किसी सभागार में होता है, मंदिर है बगल में, उधर सभागार है। इनके यहाँ पर 6 बजे जो है शाम को सत्संग शुरू होता है। तो हम इसलिए हम कोशिश करते हैं टाइम 3:30 रखें ताकि 15-20 लोगों को उनको बिगड़ ना हो। आज भी हम कोशिश करेंगे कि थोड़ी सी तक में बैठक करेंगे ताकि जलपान चलता रहेगा, ताकि माइक की आवाज़ आ जाए। पिछले साल हमने 19 मार्च को यहीं पर गोष्ठी की थी होली के दिन। उस दिन लगभग 65-70 लोग आए थे, तो भी कई लोग लेट आते हैं जैसे मेट्रो जैसे चलती है। उसके बाद 15 अगस्त को हमने की थी गोष्ठी, उसके अंदर लगभग आप देखिए कि 100 लोग हो गए थे हमारे। वीणा पानी तुमने बहुतों को तारा है, मैंने भी तन मन सब तुझ पे वारा है। शब्दों का मशार दे मुझको भंडार दे, शार दे हमने तुम्हें दिल से पुकारा है, शार दे हमने तुम्हें दिल से पुकारा है। श्वेत वस्त्र धारिणी हंस पे सवार होके आओ, शब्दों का मनमोहन एक उपहार दे के जाओ। कंठ विराजो आप गीतों में मिठास दीजिए, शब्दों का हृदय में नव संचार कीजिए, शब्दों का हृदय में नव संचार कीजिए। तुलसी कबीर जैसे लेखन संवार दो, अक्षर ऐसे चमके मेरे संस्थान निखार दो। वेद ग्रंथ रामायण और गीता का ज्ञान दो, समझ सके हर शख्स वो भाषा संज्ञान दो, समझ सके हर शख्स वो भाषा संज्ञान दो। कविता प्रस्तुत कर रही हूँ। कविता का शीर्षक है सदाबहार रंग। आवाज ठीक से आ रही? बहुत सुंदर। रंग प्रकृति से जुड़े हों या जुड़े हों किसी त्योहार से,
रंग प्रकृति से जुड़े हों या जुड़े हों किसी त्योहार से, कहते हैं होता है उनका भी मौसम, नहीं रहते वो सदा बरकरार से। पर रंग तो हमारे जीवन का होते हैं अटूट अंग, पर रंग तो हमारे जीवन का होते हैं अटूट अंग, तो कहाँ से आया इनको मौसमी कहने का प्रसंग। उदय अस्त होता दिनकर जब नीले नभ को बना देता है पीला और केसरिया। उदय अस्त होता दिनकर जब नीले नभ को बना देता है पीला और केसरिया, तब लगता है मानो हर दिन नया है और जीवन का हर ढंग है नया। कभी इंद्रधनुष बिखेर देता है रंग, तो कभी कतरा कतरा पिघलता सूरज बिखराता छटा अपार। कभी इंद्रधनुष बिखेर देता है रंग, तो कभी कतरा कतरा पिघलता सूरज बिखराता छटा अपार। कौन कहता है रंगों का मौसम आता है वर्ष में एक बार। फलों में बसा होता है सेहत और स्वाद, फलों में बसा होता है सेहत और स्वाद और झलकते हैं भिन्न भिन्न रंग। फलों में बसा होता है सेहत और स्वाद और झलकते हैं भिन्न भिन्न रंग। ऋतु बदलती है तो फलों का रंग भी तो परिवर्तित होता है संग संग। भावनाओं में भी समाहित होते हैं भांति भांति के रंग, भावनाओं में भी समाहित होते हैं भांति भांति के रंग। गुस्से में काला पीला, प्रेम दर्शाता लाल और ईर्ष्या का हरा रंग। रंगों के त्योहार में रंगते नहीं केवल अबीर और गुलाल, रंगों के त्योहार में रंगते नहीं केवल अबीर और गुलाल। होली का गुलाबी चांद भी कर देता है पूरी फिजा को लाल लाल। होली का त्योहार जरूर आता है साल में एक बार, होली का त्योहार जरूर आता है साल में एक बार, पर रंगों का मौसम तो सदा बना रहता है, होता है तो सदा सदा बहार, रहता है तो सदा बहार। लड़ते लड़ते दिन गया, लड़ते बीती रात, लड़ते लड़ते दिन गया, लड़ते बीती रात। रंग की एक फुहार पड़ी, बन गई बिगड़ी बात, जगीरा सारा जगीरा सारा। दुखती हैं अब हड्डियां, रहा न इसका भार। दुखती हैं अब हड्डियां, रहा न इसका भार। होली के हुड़दंग में बूढ़े हुए जवान, जगीरा सारा। रंगों की होली है, निकल पड़े हैं सब हाथों में लेकर रंग। निकल पड़े हैं सब हाथों में लेकर रंग, आज कोई नहीं बचेगा, रंग जाएंगे सब बेरंग। आज कोई नहीं बचेगा, रंग जाएंगे सब बेरंग। फिर होली आई, दिल में कुछ अरमान लाई, इस बार कुछ खास लाई। रंगों सहित पुराने बिछड़े दोस्तों को लाई। कसम खाकर कहते हैं कितना भी पैसा कमा ले, पर ऐसी दोस्ती और रिश्तों की टोली चिराग ढूंढने पर भी ना मिले। कहते हैं कि दो बिछड़े प्रेमी मिल जाते हैं, हमें तो प्यार और बड़ा परिवार मिल गया। हमने हमेशा प्रेम की वाणी सीखी, नफरत की बूंद भी नजदीक आने ना दी। कुछ आने दिया तो प्यार और सुंदर व्यवहार। जब पावन पर्व पर रंगों का गुलाल लगाया तो धर्म नहीं देखा, इंसान का वजूद और चरित्र देखा। अच्छी तस्वीर का निर्माण कर दिया, खुशियों को स्नेह की झोली से भर दिया। इस बार की जो होली कुछ खास है, माँ की बनाई हुई फिरनी खास है। हाँ क्यों ना हो, माँ का स्वरूप ही परमात्मा का रूप है। दिलों में जिंदा दिली और एक नई शुरुआत करती है ये पावन गुलाल की होली। पिचकारी की धार से बरस रहा है प्यार, होली रंग गुलाल का खुशियों का त्योहार। वाह।
चलो मनाएं इस तरह होली का हुड़दंग, चलो मनाएं इस तरह होली का हुड़दंग, भाईचारा देख कर रह जाए सब दंग। वाह वाह। करें न करने दे कभी नारी का अपमान, सच्चे अर्थों में तभी आप सही इंसान। वाह वाह। कि आकर के जज्बातों में ना खेल लोगों के हाथों में, कि आकर के जज्बातों में ना खेल लोगों के हाथों में, ये दुनिया रंग बिरंगी है नानस की बात। कमाल। कि आकर के जज्बातों में ना खेल लोगों के हाथों में, ये दुनिया रंग बिरंगी है ना आना इसकी बातों में, वक्त ना कर बर्बादी हुई ऐसी वैसी बातों में। छपरा जी, वक्त ना कर बर्बादी हुई ऐसी वैसी बातों में, नहीं तुझे कुछ मिलने वाला इधर उधर की बातों में। अरे क्यों अकड़ के चलता है, क्या रखा है इन बातों में, जोत सभी में उसकी है ने रखा है कुछ कि भरता घाव ना बातों का, ना विष घोलना बातों में। अरे जिसे सुन के दुनिया झूम उठे, कुछ बोलना है सब बातों में। से लाए हम गुलाल होली में, तुम्हारी याद से हो जाते लाल हमारे गाल होली में, और गिले शिकवे भूल जाओ मत करो मलाल होली में, गिले शिकवे भूल जाओ मत करो मलाल होली में, और गुजिया समोसा भांग की बर्फी मार खाओ होली में। क्या बात। पुरवा के संग गिरी पानी की बूंदे, सोगी माटी महक गई, तुम्हारी आंखों के बिंबों के कहने पर ये टुकड़ियाँ चह गई, और बहुत साल पहले बचपन की बातों को निरर्थक से रखते क्रियाकलापों को याद कर आज फिर जिंदगी बह गई। हम तो बनाते और ही मूरत, तोड़ गया है सांचे कौन, मेरे गांव में चलते फिरते छोड़ गया है ढांचे को। झांका मैंने खोल झरों का एक छोटा सा बच्चा है। देखिए हमारी आयु चाहे जितनी हो जाए, एक बच्चा हमेशा मौजूद रहता है, इस बात से कोई भी नहीं इनकार कर सकता। झांका मैंने खोल झरों का एक छोटा सा बच्चा है, मेरे सोने मन आंगन में भरता आज गुलाचे को। वाह वाह। कई बार हम लोग सोचते हैं या कोई लोग भी पूछते हैं आपको किसकी तरह बनना है, तो मैंने ये कविता लिखी है कि मैं द्रौपदी नहीं बनना चाहती। इसका शीर्षक दिया है मैं द्रौपदी नहीं बनना चाहती। मैं द्रौपदी नहीं बनना चाहती जिसे अपनी इच्छा के विरुद्ध मांच में बढ़ना है। मैं वो द्रौपदी नहीं बनना चाहती जो युधिष्ठिर के चौसर में दाव पर लगने को अपनी विवशता समझ बैठी। मैं पांडु पत्नी कुंती भी नहीं बनना चाहती जो वर्षों से भूले पुत्र करण को मां के हक से युद्ध करने की मांग कर बैठी। मैं गंगा भी नहीं बनना चाहती जो अपने पुत्र को पाल पोस कर राजा बनने के लिए छोड़ देती है। मैं वो गंगा भी नहीं बनना चाहती जो अपने पुत्र की इच्छा पर तो प्रकट हो जाती है, लेकिन पुत्र जब इतनी बड़ी भीष्म प्रतिज्ञा करता होता है तब उसे रोकने के लिए प्रकट न हो सके। संभव न विमान, हर फर्ज निभाती तन्मयता से, हर फर्ज निभाती तन्मयता से, ना जताती कोई एहसान, दिल में ही दबाए रखती दास्तान, कूट कूट कर भरा उसमें स्वाभिमान। माता पिता तो हुए हो एक बार करके कन्यादान, सहजता से रच बस जाती, संभाल लेती दोनों जहां। हर सुख दुख में कंधे से कंधा मिलाए, सुखड़ता से संभाले मचान, तुम जय जयकार करते करके भूदान, वह बेजुबान हो गृहस्थी को देती देहदान। नारी की मधुर मुस्कान भर देती घर घर में जान, साहिबान वह बड़े ही भाग्यवान जो नारी का दिल से करते सम्मान। नारी है परिवार की हुई, उससे ही पुख्ता घर की, वह समाज की असली कप्तान, करो सदा नारी
घटना को हल लेती। जीवन में आए कितने ही तूफान, अंजुम बनो सच्चे कर्मदान, नारी को रो उसके हिस्से का आसमान, नारी को रो उसके हिस्से का आसमान। मेरी इस कविता का शीर्षक है फागुन और जिंदगी। क्या बात। जब आती है झमकती फागुन, खिंच जाता है चित्र सा निगाहों में। पीली सरसों में जब धरती खिलखिलाती है, रुई के फाहों से सजा आकाश जब मुस्कुराता है, सुनहरे गेहूं की खुशबू जब किसान की आंखों में चमकती है, और नई दुल्हन सी सजी धरती जब गुलाल और अबीर से संवरती है, तब हर बार लगता है जैसे हर कठोर चीज पिघल गई हो, फिर चाहे वो दिल हो या पत्थर। मैं कुछ कम लिखता हूँ, बेशक मैं कुछ कम लिखता हूँ, डरती आंखें नम लिखता हूँ, दर्द किसी का मीठे हंसी से शब्दों का मलहम लिखता हूँ। बहुत बढ़िया। नहीं कोई भी ऐसी वैसी बात करते हम, नहीं कोई भी ऐसी वैसी बात करते हम, जब भी करते कुछ खास करते हम, चोट लगने पर तो दर्द सबको होता है, पर दूसरों के दर्द का एहसास करते हैं। कहते हैं मुझको आशिक, कहते कभी दीवाना, कहते हैं मुझको आशिक, कहते कभी दीवाना, उल्फत की है ये रस्में, मिलने का ये बहाना, सुनने को तरसे हैं हम तेरी बांसुरी की धुन को, संग खेलने को होली मेरे शाम तुम भी आना। मंच पर दो आसीन हैं मुझे छोड़कर, और मेरे सामने बैठे हैं, उनके सामने मेरा नतमस्तक। अरे वाह जी। और इसके अलावा मैं ये भी मानता हूँ, होली तो है लेकिन जनता भी भोली है, उधर किसी का ध्यान नहीं है। और नाम अब बुढ़ापे ने हाजिरी लगा देती है। अनिल आर्य जी से बहस जब प्रगति मैदान में होती रही है, और मैं ये मानता हूँ सिख धर्म से ऊपर कोई धर्म नहीं है, और गुरु और महर्षि दयानंद से ऊपर उनसे ज्यादा बड़ा कोई संत नहीं। क्या बात। ज़बान हो गए हैं मेरे, अदा तो उसकी है, अमल तो मेरा है लेकिन अदा तो उसकी है। ज़बान हो गए हैं मेरे, अदा तो उसकी है, अमल तो मेरा है लेकिन जगह तो उसकी है। वो जब भी चाहेगा इसको बुझा के रख देगा, वो जब भी चाहेगा इसको बुझा के रख देगा। चिराग मेरा है लेकिन हवा तो उसकी है। चिराग मेरा है लेकिन हवा तो उसकी है। दिल में अक्सर जला के शम्मे अलम दुख को कहते हैं, दिल में अक्सर जला के शम्मे अलम 13 वक्तों को रोशनी दी है, 13 वक्त जिनके किस्मत अंधेरे में थी। दिल में अक्सर जला के शम्मे अलम 13 वक्तों को रोशनी दी है, दर्द ही दर्द जिंदगी ने दिया, दर्द को हमने जिंदगी दी है। क्या बात है। खो गई होगी कहीं, खो गई होगी कहीं, मेरी नजर का प्यार है, खो गई होगी कहीं, मेरी नजर का प्यार है, इसने ख्वाबों के अलावा कभी देखा क्या है। खुशबू लुटाते फूल बिखरे हार की तरह, वो दिन गए ये लोग थे परिवार की तरह, तो दिल में किसी भी तरह की हलचल नहीं रही। सही था विषय, दिल में किसी भी तरह की हलचल नहीं रही, कर्फ्यू में बंद शहर के बाजार की तरह। दिल में किसी भी तरह की हलचल नहीं रही, कर्फ्यू में बंद शहर के बाजार की तरह। और ये शायद किसी जन्म की मेरे अच्छे काम पर
शायद किसी जन्म के मेरे अच्छे काम पर तुम मुझको अब मिले हो पुरस्कार की। अरे वाह! एक दिन उसने भोलेपन से पूछा एक पापा से जाकर, पापा पापा क्या मैं खुश रहती हूँ जैसे, सदा ही खुश रहूंगी ऐसे? पापा बोले, मेरी बच्ची बात कहूँ मैं तुझको सच्ची, कल की बात न कोई जाने, कह गए हैं सभी सियाने, कल ये मत पूछो कल क्या होगा, जो भी होगा अच्छा होगा। बचपन बीता आई जवानी, बचपन बीता आई जवानी, लड़की बंदी रूप की रानी, कॉलेज में इकलाती फिरती, बल खाती लहराती फिरती, एक दिन एक चंचल लड़के ने छुप छुप कर चुपके चुपके से उसकी एक तस्वीर बनाई और ये कहकर उसे दिखाई, इस पर अपना नाम तो लिख दो, छोटा सा पैगाम तो लिख दो, इस पर अपना नाम तो लिख दो, छोटा सा पैगाम तो लिख दो। पहले लड़की मुस्काई, फिर मन शर्माई, एक दिन वो साजन से बोली, सुनो जैसे अब खुश रहती हूँ मैं, सदा ही खुश रहूंगी ऐसे। लड़का बोला, मेरी रानी बात मैंने जानी, कल की बात ना कोई जाने, कह गए हैं सभी सियाने, ये मत पूछो कल क्या होगा, जो भी होगा अच्छा होगा, जो भी होगा अच्छा होगा, जो भी होगा। 10,000 से अधिक मेंबर हैं और उसकी हर प्रांत में उसकी जो शाखा है, जम्मू कश्मीर से लेकर केरल तक, तो वो उसके अध्यक्ष हैं। तो 1 मिनट के लिए अपना समय। आदरणीय सम्मानित मंच, उपस्थित साथियों, आप सभी को होली के पावन पर्व पर बहुत बहुत शुभकामनाएं, हार्दिक बधाई। हंसी खुशी का त्यौहार, रंगों का त्यौहार आपके जीवन में खुशियाँ लाए, उल्लास लाए, आप स्वस्थ रहें। 2 शेर सुना देता हूँ, शेरों की शायरी की चर्चा हो रही है। मोहब्बत के लिए कुछ खास दिन मकसूद होते हैं, मोहब्बत के लिए कुछ खास दिन मकसूद होते हैं, ये वो नगमा है जो हर साथ में दूर जाकर देखते, नज़दीक आकर देखते, हमसे हो सकता तो हम बार बार देखते, पर फितरत मजबूरों पर कुछ काबू नहीं अपना, वरना हम तुझको भी तुझी में छुपा के देखते। खुद में लाखों का शायर, मिलते कुछ हजार हैं, सच में आज मेरी नस्ल के शायर ही 2-4 हैं, शायर ही 2-4 के होते वो बड़े नसीब वाले, होते वो बड़े नसीब वाले, होते जो कवि शायर, होते वो बड़े नसीब वाले, होते जो कवि शायर, सच में सच्चे शायरों के ही जुड़ते रब से तार हैं, जुड़ते रब से तार। इस कविता का शीर्षक है एक सूर्योदय मुझसे उधार ले लो, एक सूर्योदय मुझसे उधार ले लो। मतलब आपकी बात करें, बहुत बड़ी बात करें। अरे मित्रों खाली हाथ क्यों खड़े हो, कुछ गुलाब मुझसे उधार ले लो। खाली हाथ क्यों खड़े हो, कुछ गुलाब मुझसे उधार ले लो। गुब्बारे रंगों के फट चुके अरमानों की पिचकारी मुझसे उधार ले लो, अरमानों की पिचकारी उधार ले लो। करते रहे आराधना, रहे पूछते हम गाय और पीपल और पाषाण की मूर्तियाँ, जड़ भगवानों के इस देश में एक फकत इंसान मुझसे उधार ले लो, एक फकत इंसान मुझसे उधार। इसमें बहुत बड़ा दर्शन मैंने व्यक्त किया है। सुना है भूखे बच्चों के लिए लाएगा वह रोटी और कपड़े भी। ये जब मनमोहन सिंह हमारे अर्थशास्त्री के मंत्री थे, उस समय का ये सुना है भूखे बच्चों के लिए लाएगा अब वह रोटी और कपड़े भी। बेगाने अर्थशास्त्र के इस दौर में एक चाचा नेहरू मुझसे उधार ले लो। कैफियत बदलाऊं क्या तस्वीर की, एक गजल जिंदा हो जैसे हीर की। कौन जाने कब बदल देगा खुदा, कौन जाने कब बदल देगा खुदा। बात मत करते रहो तकदीर की, बात मत करते रहो तकदीर की। बहुत अच्छा। और जिंदगी सदियों नहीं पाता,
जिंदगी सदियों नहीं पाता कोई, लाख में कोई दुआएं पी, लाख में कोई दुआएं पी। ऊंचा स्वर कर दे, थोड़ा आदत के साथ थोड़ा सा मानो अपना बढ़ा ले। जिंदगी सदियों नहीं पाता कोई, लाख में कोई दुआएं पी। और आज में एक मोहब्बत का मकबरा है, उसे मुतल्लिक़ शेर लिखे कि ताज को मुर्दा इमारत मत कहो, ताज को मुर्दा इमारत मत कहो, इश्क ने तो आरज़ू तामीर की, इश्क ने तो आरज़ू तामीर की। फरमाता है कि धूम से खत्म दिया दिया